जब आप चीख को रोकने की कोशिश करते हो तो इससे आपका ब्रेन भी डैमेज हो सकता है। नॉर्मली जब हम स्नीज करते हैं या चीखते हैं तो हवा लगभग 160 किलोमीटर पर आवर की स्पीड से बाहर निकलती है और प्रेशर नोज़ और माउथ से रिलीज़ हो जाता है। बट अगर आप स्नीज को रोक देते हो तो ये प्रेशर अंदर भी ब्लास्ट कर सकता है, जिसकी वजह से ईयर ड्रम रप्चर, ब्लड वेसल डैमेज और रेयर केसेस में ब्रेन एन्यूरिज्म भी हो सकता है। साइंटिस्ट ने डॉक्यूमेंट किया है कि छोटी सी छींक को रोकने से लोगों के थ्रोट और लंग्स भी फट चुके हैं। नेक्स्ट टाइम जब भी छींक आए उसे रोकना नहीं है, बस टिश्यू या एल्बो में स्नीज करो और सेफ रहो। और ऐसे नॉलेजेबल वीडियोस के लिए फॉलो करो।